वॉवेल ई, 2 लेटर साउंड और कुछ उसके साथ मैं वर्कशीट आपके साथ शेयर करूंगी। इसके पिछले वीडियो में मैंने आपके साथ ए 2 लेटर साउंड, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैंने डाल दिया है, आप वहां से चेकआउट कर सकती हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ई की साउंड होती है ए और डी की साउंड होती है ड, तो ए ड एड। इस तरीके से ब्लेंडिंग के थ्रू हम बच्चों को ये लर्न कराएंगे। जैसे ई प्लस डी, ए और ड, एड एड। उसी तरह से ए जी की साउंड होती है ग, तो एग। उसी तरह से ई और एन ना की साउंड होती है न, एन की साउंड होती है न, तो एन। ई टी एट, ए ब एब। इस तरीके से हम सबसे पहले ई डी एड, तो एड का हम देखें बी एड बैड, एल एड लेड, आर एड रेड, बी एग बेग, ले ल एग लैग, प एग पैग। उसी तरीके से ई एन की साउंड देखेंगे हम, ई एन, एच एन हैन, प एन पेन, एम एन मैन, टी एन टेन, राइट वर्ड। उसी तरीके से जे एट जेट, न एट नेट, प एट पैट, एब वर्ड, व एब वेब। चलिए कुछ वर्कशीट देखते हैं, वर्कशीट से भी आप बच्चों को प्रैक्टिस करवा सकती हैं इसके थ्रू। उसी तरह से यहाँ पे है, मैंने ई डी की साउंड लिखी है और यहाँ पे बच्चों को इससे रिलेटेड वर्ड बना। कौन से साउंड बन सकते हैं? एल ई डी लेड, रेड, बेड। ये साउंड बन गया ई डी से, एड से। फिर उसी तरह से एग से हम साउंड बनाएंगे, एल ई जी लेग, बैग, पैग। इस तरीके से उसी तरह से एन का साउंड बनाएंगे, एन का, डैन, पेन, हैन। इस तरीके से बना सकते हैं। उसी तरह से मैच द वर्ड सेम वॉवेल साउंड, यहाँ पे बच्चों को मैच करना है उसी से जो वॉवेल सेम हो। जैसे डी ई एन डेन, तो यहाँ पे मैन। रेड ई डी रेड, तो लेड। लेग लेग, तो बेग। टेन हैन, जेट नेट, पेट गेट। इस तरीके से नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पे मैंने वर्ड ए डी का साउंड लिखा है और यहाँ पे बच्चों को इससे जोड़कर इसको यहाँ पे वर्ड बनाना है। जैसे एफ ई डी फेड, इस तरह से बैग, बी ई जी बैग, नेट, एन ई टी नेट, एच एन हैन। कैसे यहाँ पे वर्कशीट। उसी तरह से नेक्स्ट है, वन वर्ड हैज ए डिफरेंट वॉवेल साउंड। यहाँ पे कुछ एक वर्ड लिखे हुए हैं जो डिफरेंट साउंड के हैं, उसको बच्चों को यहाँ पे टिक करना है जो सेम वॉवेल साउंड है। तो यहाँ पे टेड को देखेंगे, टेड, वेट, बच्चा 1 बाय 1 पढ़ेगा, टेड वेट टॉप। तो ये जो टॉप है वो अलग साउंड है और वेट और टेड जो है एक साउंड है। तो यहाँ पे हम टिक का निशान लगा देंगे और जो टॉप है वो रॉन्ग का निशान लगा देंगे। उसी तरह से नेक्स्ट बेड, टैप, पेन। तो यहाँ पे देखेंगे हम, ये रॉन्ग है, पेन, टैप, पेन एक साउंड है। उसी तरीके से हम यहाँ पे डैन, मैन, किड। तो डैन भी राइट है, मैन भी राइट है, किड गलत है, तो ये रॉन्ग कर देंगे। नेक्स्ट 7 देखेंगे वर्कशीट। फाइंड द ई एन ई टी ई गी, एग और एड। इस तरीके जो वर्ड है, मैंने इस एक बॉक्स बनाया है, उसमें बॉक्स में मैंने इससे रिलेटेड साउंड
मैंने इसमें लिखा है, तो बच्चों को उससे सर्च करना है और उसको रिलेटेड उसको कलर करना है इस तरीके से। जैसे बच्चों को वहाँ पे देखेंगे DOG डॉग, तो ये कोई साउंड नहीं है साउंड, तो DEN डैन, तो ये एक हो गया DEN डैन। फिर इसी तरीके से FED फेड, ये भी एक वर्ड हो गया। बेड यहाँ भी, तो इस तरीके से कलर कर देना है। और गेट, ये भी एक वर्ड हो गया। लेग, ये भी एक वर्ड हो गया। इस तरह से कलर कर देना है बच्चों। नेक्स्ट है कंप्लीट द वर्ड ET वर्ड। यहाँ पे मैंने फर्स्ट जो लेटर है वो मैंने लिखा है, और बच्चों को उसके बाद वाले जो साउंड है ET वर्ड उसको इसमें लिखना है। तो इस तरीके से BET बेट, GET गैट, VET वेट, वेट, एट, जेट, नेट, पेट। इस तरह से बच्चों को कंप्लीट करना है। तो होप यू आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए